केला और आटे से केक बना रही हूँ। 2 केला डाली हूँ और ऑयल, रिफाइंड ऑयल है, इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। आटा, 1 चम्मच बेकिंग पाउडर, हाफ चम्मच बेकिंग सोडा, केले का पेस्ट मिला करके इसको फेंट लेंगे। आधा कप दूध डाल के फेंट लेंगे। 1 स्पून वनीला एसेंस। प्रोडक्शन मोड, लगने वाला समय 22 मिनट। केक बनकर तैयार हो गया है।